क्या आपने कभी बैम्बू से कभी कोई हथियार को बनाया? अगर नहीं बनाया तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इतना गजब का हथियार बना दोगे जिससे देखने के बाद हर कोई शौक में आ जाएगा। कोई कच्चा नारियल लेना है और उसके बीच में छेद कर देना है, फिर एक बैम्बू की स्टिक लेकर साइड में बहुत सारे रबड़ को लगा देना है, फिर एक बैम्बू की स्टिक उसके अंदर घुसा देनी है। भक्त होगा वह इस वीडियो को लाइक और फॉलो करके उसकी मनोकामना मैं पूरी कर दूंगा, और कमेंट में अपना नाम लिखना ना भूलें। जैसे ही आप ये सभी काम कर लोगे, बैम्बू की स्टिक जैसे अंदर चली जाएगी, उन रबड़ के साथ बैम्बू की स्टिक को लगा देना है और आप देख ही सकते हैं इसने जब बैलून को फोड़ा वो कितनी तेजी से आगे गया और ये काफी ज्यादा खतरनाक हथियार था। आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट कर जरूर बताना।